See, IAS is a big university. I have learned a lot from ma'am from the last past 10 days about the university, and I have browsed through the website also. You are doing a good job in the field of Madhya Pradesh, in the field of education in Madhya Pradesh and Bhopal, and I'm very happy and privileged to be giving the research discussions with you. So thanks a lot. I will be starting with my presentation, and I would like that everybody should ask more and more questions, because one question is not for everybody. This question can be for everybody. So you keep on asking questions, and as and when there is a problem, ma'am, please let me know. I will just repeat the things, or I will just pause, because it's a very big presentation, lengthy marathon presentation. It usually takes 2 hours, but I'll try to fit in 1 hour or 30 minutes or something like that. I think you can see my screen. Right. I think my screen is visible, ma'am. Yes, yes, it's visible. Okay. The first slide was about myself. I'll just see whether I can get it. Yeah. Hands-on training session on how to catch cloned pediatric journals. Myself, Dr. Subhan Narula. I'm director, MT School of Communication and Public Relations here in Amity University, Madhya Pradesh. I joined here in June 2013. I'm also a deputy head of very soon to be launched Amity TV. I'm also the chairman for Center for Detection of Fake News and Disinformation, under which we are doing this kind of work to catch cloned and pediatric journals. And we started a journal in June 2015, Journal of Content, Community and Communication. And it is now Scopus indexed and UGC CARE listed and ICI indexed also. Very soon we are going for Web of Science and APDC list also. That was a brief about me. Now cloned journals. So there is a thin line of difference between cloned journal and predatory journal. Fake journals are already fake, so there is no definition of fake journals here. They are fake. But clone journals and predatory. First, we will discuss clone. I will give you all the examples, hands-on trainings, and I will catch around 10 to 15 working journals, those who are cloned, and 10 to 15 predatory journals, those who are cloned and are working, and they are in Scopus also. And you will also give me some names so that we can work together. So clone journal web pages are a counterfeit mirror of an authentic journal that exploit the title and ISIN of a legitimate journal. In contrast to predatory journals, clone journals are more likely to accept papers from authors, since they have developed as a mirror image of reputable journals, including their domain name. Some of these counterfeit journals actively chase authors through a modified email. वो लोग आपको खुद email करते हैं। कोई भी अच्छा journal कभी भी आपको खुद email करेगा नहीं कि आप paper publish कीजिए, आप paper publish कीजिए। They will never call you for paper publishing and they will never ask you for money. Those are good journals. But fake predatory and clone journals will be doing it. Authors may be duped by these solicitations into paying an open access publication fee, trusting that their work is published in a reputable journal. आपको लगेगा कि आप एक बहुत अच्छे जर्नल में पब्लिश कर रहे हैं, लेकिन at the end of the day वो एक क्लोन जर्नल निकलेगा and you will realize that you have done a mistake. Predatory journal. Predatory publishing is called write-only publishing or deceptive publishing. It is an exploitative publishing business model that involves charging publication fees to authors. You will pay them fees. And those journals will be in Scopus also, but they are publishing predatory. They are publishing poor quality of work. They are publishing anything without even asking, without even checking the flag, without even issuing you a DOI. DOI is digital object identifier. So there is a thin line. Clone journal will be the totally fake journals, and cloned ones predatory. Yes, they are true journals. They might be in Scopus, but they will charge you. But at the end of the day, they will be thrown out of the Scopus list, and your paper will be wasted because of their predatory work. So. First, to understand the impact factors. So we need to know there are only two impact factors. Those are original. Those are considered by UGC and by everybody in the world. One is cite score by Elsevier. Another one is journal citation report by Clarivate. That is Web of Science. Elsevier is Scopus. And there is one website. I'll take you to this website. This website. This is a very important website. Please note down this website. Stop Predatory Journals. PredatoryJournals.com. This journal, this website has given us the list of misleading and fake matrices. जितने भी back factors जो बेकार हैं, जो फर्जी हैं, जिनका कोई use नहीं है, उन सब की information इस website पे दी हुई है. Note down this website, PediatricJournals.com. These are the matrices. And this website will also tell you if you click on the journals, list of predatory journals.
you have to be very careful in the word American also. Whenever there is an American word, it is mostly predatory. Then Asian. Then the most common used word in predatory journals is international. You can see. Most of the 90% of the journals which use international in their title is bound to be predatory. So you have to be very, very careful while dealing with an international journal. The journal which says that he's international. So most probably it will be a predatory journal. So you can explore the list on your own as and when you get this time. This is a very important list, predatoryjournals.com. In the same list, you can see the matrices also. Right? So these are the matrices. Okay. Now there are a couple of examples also. I will now take you to some of the cloned journals. I will be doing it hands-on with you. Journal of Social Sciences. As and when you start this journal, you will get this website, Journal of Social Sciences. You go to this website. Right? Anybody know about this journal or no? This journal is a unique example of cloning. This journal shows that the cosmos dubious impact factor. Pehla doubt aapko tabhi aa jana chahiye when you see a dubious impact factor. I will go to my presentation to tell you one more thing. Ye to hamare ho gaye impact factor. Now this is a link. Our link. We have a center for detection of fake news and disinformation. You can send the detail to us also. I will be coming to that later. We have a UGC care list also. I'll go there also. And then write down this email ID, title suggestion@scopus.com. As and when you have any doubt on any Scopus Index journal, you can email to them, title suggestion@scopus.com. They will reply you back. Please write down this email ID. They will reply you back whether that journal is predatory, cloned, or true one. Now, 15 crucial points. I will give you 15 crucial points, and every point I will give you hands on. Now, the first point is most fake predatory clone journals will not have any submission deadline. Very good. They will always charge money and will give you early publication. So let's go to the examples. AEGAUM. AGUM journal. This journal has all the examples carried out in it. First, this journal says that it is a UGC CARE approved journal. You need to have doubt on that. And then you see they use Gmail IDs. Submit AJ@gmail. As and when there is a Gmail ID for paper submission, beware. एकदम से आप जागरूक हो जाएंगे कि अब से हमने ध्यान रखना है. No good journal will use Gmail ID. They will use their own email ID. Like our journal is Journal of Content, Community and Communication. We use JCC@gwa.md.edu. उस official email ID से आपको mail आएगा. Right? Then दूसरी चीज जो ध्यान रखने वाली है, impact factor देखिए आप. 6.1. This is also dubious. Right? Or look at this. So what about the impact factor that you said, that 6.1 means? Ye ma'am, कोई भी लिख सकता है impact factor 6.1. All are dubious. इनकी कोई recognition नहीं है, इनकी कोई value नहीं है. So do not go by impact factor. And 6.1 social sciences में होता ही नहीं है. Social sciences में एक या दो से ज़्यादा जाता नहीं है. Okay. Right. अब आप इसे देखें जरा. Call for paper throughout the year. Acceptance status में 24 hours. Champak Nandan से भी बुरा हाल है, वो भी एक हफ्ता लेते हैं. And then publication period 24 hours. एक घंटे में पेपर पब्लिश भी हो जाएगा. फ्रीक्वेंसी 12 इशू. रिसीविंग द पब्लिकेशन फीस, फीस मिलने के बाद 24 घंटे में पेपर पब्लिश हो जाएगा. ये नीचे 2000 रुपए दिए हुए, 60 USD दिए हुए. AGUM जर्नल यूजीसी केयर लिस्ट में है, बट ये उसकी क्लोन्ड वेबसाइट है, ये ओरिजिनल वेबसाइट नहीं है.
ये हमारा रिसर्च करना है हमारा कि ये क्लोन कैसे है। तो तीन चार चीजें जो उसे क्लोन बनाती हैं, सबसे पहले तो इन्होंने खुद ही डिटेल दे रखी है, यूजीसी केयर ग्रुप टू, किसी को ऐसे पासवर्ड और वो देने की जरूरत नहीं है, प्लस सबमिट एजे जीमेल से चल रहा है, ड्यूबियस इम्पैक्ट फैक्टर, और अगर स्कोपस और यूसी केयर लिस्ट में है तो इतना बुरा नहीं हो सकता कि कोई डेडलाइन ही ना हो, 24 घंटे में पब्लिश हो जाए, 12 इश्यूज आ जाए, 12 इश्यू, और आप रिसर्च एरिया देखिए कोई भी छप रहा है मैम, एनी रिसर्च एरिया ये देखिए। तो ऐसे मैं आपको 10 जर्नल दिखाऊंगा इंडिया में चल रहे हैं जो, ठीक है। तो इसके ओरिजिनल वेबसाइट कहाँ है, हम दोबारा फिर एग्विम टाइप करेंगे और एक टेक्सास जैसा कुछ निकल के आया है, हम यहां जाएंगे, ये पढ़ा रहे। तो ऐसे आपको जर्नल्स को रिसर्च करते चले जाना है, और कई ऐसे जर्नल्स हैं जो यहाँ पर चल रहे हैं, क्लोन्ड हैं, बट वो किसी और कंट्री में है, ये टेक्सास में है। ये तो एक एग्जांपल था, ऐसे ही हमने एक पीछे एग्जांपल, लुक एट दिस जर्नल, जर्नल ऑफ द सोशल साइंसेस, ये भी यही कह रहा है इम्पैक्ट फैक्टर डूबियस है 6.10। इसमें सबसे यूनिक बात यह है, यू जस्ट कैन नॉट फाइंड द एडिटर, इस पूरे जर्नल में आप कहीं एडिटर फाइंड ही नहीं कर सकते कि इसका एडिटर कौन है। आप ये वेबसाइट नोट कर लीजिए, apcjss.com, आप इसमें ढूंढ ही नहीं सकते। फिर आप कोशिश करते हैं कि चलिए एडिटोरियल ऑफिस चले जाते हैं, वहां भी कुछ नहीं है, फिर आप कहते हैं आर्काइव में कुछ देख लेते हैं, यहाँ भी कुछ नहीं है, लेकिन एपीसी के बारे में लिखा हुआ है कि हमें पैसे कितने चाहिए। इंटरनेट की वजह से माई सिग्नल इज वीक। सो नाउ दिस, नाउ लुक एट दिस जर्नल मैम, यूनिक एग्जांपल। इस जर्नल में आपको कोई डिटेल नहीं मिलेंगी, लेकिन आपको एपीसी के बारे में सब बता देंगे कि कितने पैसे देने हैं। अगर आप पूछेंगे जी आपका एडिटोरियल ऑफिस है कहाँ है, कोई एड्रेस नहीं है, एडिटोरियल बोर्ड ही नहीं है इस जर्नल का, राइट, ये इसका होम पेज है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि एडिटोरियल बोर्ड से मेरा कहने का क्या मतलब है। आई विल शो यू माई जर्नल, या कोई भी अच्छा जर्नल जो स्कोपस इंडेक्स है, जर्नल ऑफ कंटेंट कम्युनिटी एंड कम्युनिकेशन, ये स्कोपस इंडेक्स है, मैं सारी चीजें आपको और भी बताऊंगा। एडिटोरियल बोर्ड, चीफ एडिटर, यू विल फाइंड माय डिटेल्स, एडिटोरियल बोर्ड के मेंबर्स, ये मेरी डिटेल है इंक्लूडिंग माय ऑफिशियल ईमेल आईडी एंड मोबाइल नंबर, और यूनिवर्सिटी के भी नंबर हैं सारे, और इस ईमेल आईडी से हम काम करते हैं jccc@gw.med.edu। मैं एस नरूला से भी काम नहीं करता और जीमेल से तो बिल्कुल भी काम नहीं करता। इसी में आगे आप देखेंगे मेंबर्स, आपके पास मेंबर्स की भी पूरी डिटेल आ जाएगी जब आप सर्च करेंगे। दीज आर द मेंबर्स विद देयर ऑफिशियल ईमेल आईडी फ्रॉम आईआईटी, आईआईएम, दुबई एंड एवरीवेयर, राइट। तो अब हम जब दोबारा इस पर आते हैं, इसके पास कुछ भी ऐसा नहीं है, लेकिन जैसे ही हम इसको यहां क्लिक करते हैं, ये हमें स्कोपस पर ले आएगा। आप लोग स्कोपस पर अपना ईमेल आईडी मैम बना सकते हैं, scopus.com पर जाएं और अपना यूजर आईडी बना लें, सिंपल, जैसे मेरा ये जीमेल से बना हुआ है, ये देखिए ये बना हुआ है sumin@gmail.com से बना हुआ है। तो जैसे ही मैं वहां गया स्कोपस के अंदर, तो मुझे डिटेल मिली कि यस ये जनरल तो स्कोपस इंडेक्स है, ये देखिए उसके बारे में सब लिखा हुआ है, 186 रैंक है इसका आउट ऑफ 250। कॉन्टेंट कवरेज पे जाकर देखते हैं, इसके तो पेपर्स भी हैं 2016 के, तो पर ये 19 तक दिखा रहा है, तो ये कैसे मतलब हो सकता है कि वो जर्नल और ये जर्नल सेम हो? आपको थोड़ा सा और रिसर्च करना पड़ेगा, आपको दोबारा लिखना पड़ेगा जर्नल ऑफ सोशल साइंसेस, और निकल के आ जाता है कुवैत यूनिवर्सिटी। आप गए कुवैत, आपने यहां क्लिक किया और ये आपका कुवैत वाला, दिस इज ओरिजिनल जर्नल मैम विच इज इन कुवैत विच इज इंडेक्स इन स्कोपस, और ये साल के सिर्फ 10 पेपर या 2 पेपर पब्लिश करता है, ये ओरिजिनल जर्नल है। और ये देखिए पब्लिकेशन, एकेडमिक पब्लिकेशन काउंसिल जो वहां पर था, तो वो देखिए बिल्कुल वैसे ही क्लोन वेबसाइट बना दी। यहाँ आपको एडिटोरियल बोर्ड भी मिलेगा, एडवाइजरी बोर्ड भी मिलेगा, सब कुछ मिलेगा, पब्लिकेशन रूल्स, करंट इश्यू, प्रीवियस इश्यू,
abstracts of accepted indexing. यहाँ पे आपको सब कुछ मिल जाएगा. So I think we have to go a little slow because it's not loading properly. So, okay, okay. This page is loaded, ma'am. I don't know. It's coming hazy. Everything is little hazy. I'll just wait to get it load because of the maybe internet. I'll just check my connection also. Signal is good. I'll just check. Ma'am, I will stop my video. Maybe that is a problem because of the connection. No problem. We will continue. अब ठीक है. अब screen clear है, ma'am. Can you see the screen, Journal of the Social Sciences page? Yes, sir. It is visible now. It is visible now. Okay, so this is the cloned page, and this is the original page with all the details, right? The advisory board, editorial board, and everything. I will give you one more example. There are a couple of examples that I will be showing you. एक जर्नल ऑफ क्या नाम है उसका, आप लोगों को काफी बार उसकी ईमेल भी आई होगी, ज़ियान यूनिवर्सिटी जर्नल ऑफ आर्किटेक्चर. Here it is. This is also a cloned journal. बहुत लोगों को इन्होंने ईमेल किया है. Just look at the website. Again, Gmail. Again, throughout the year, blind peer review, 12 issues, multidisciplinary, Gmail. Again, dubious impact factor 3.7. Anything they are saying, right? And indexing, you can see index copper corinus is dubious. UC का logo लगा दिया और नीचे website में कुछ नहीं है. Editorial board में लोगों के नाम होंगे, उनकी contact detail ही नहीं है. इन लोगों को खुद भी नहीं पता होगा कि ये इनके editorial board में लगा दिए गए हैं, because no contact details are there. You cannot catch them. GU, Kalin, Sumbaj University, something, right? So you have to, as and when you see these kind of journals, you have to have something in your mind that this can be cloned or dubious. And you can see most of the South Indian papers, most of the South Indian papers are published in it. Most of the South Indian papers are published in it. Because the knowledge hasn't been reached there. That these are the cloned journals, right? Now I will show you the original journal of Xi'an University of Architecture and Technology. थोड़ा और रिसर्च करेंगे आप, नीचे आएंगे, so you will get it. Here is the original journal. This is the website, China, and it is publishing in the field of architecture and technology. If it is publishing in the field of architecture and technology, how can it publish these kind of useless papers? देखिए यार, architecture का journal है, but आप देखिए orthogonal reverse derivations and symmetric reverse bi derivations of semi-prime rings. इतना अच्छा लग रहा title इसमें. पूरा का पूरा पेपर वेस्ट हो गया. वाटर नीड्स ऑफ एग्रीकल्चरल क्रॉप, बेसिकली ये पेपर वेबसाइट पे तो रहेगा यहाँ पर, लेकिन कभी भी स्कोपस के डेटाबेसिस में ऐड नहीं होगा. तो अगर आपका पेपर स्कोपस के डेटाबेसिस में ऐड नहीं हो रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है. व्हाट इज अ स्कोपस डेटाबेसिस, लाइक दिस माय जर्नल, यू गो टू स्कोपस थ्रू दिस, दिस इज अ जर्नल, इट हैज 104 डॉक्यूमेंट्स. 104 डॉक्यूमेंट्स कौन से हैं, ये सारे. तो वो जो जर्नल है ज़ियान यूनिवर्सिटी वाला, वो वेबसाइट पे तो जा रहे हैं लेकिन इसके टेक्स्ट में यहां पर नहीं आएंगे. और अगर यहां पर नहीं आएगा तो जब भी आप कभी चेक करेंगे आगे जॉब के लिए अपना पेपर, तो अगर स्कोपस डेटाबेस में चेक होगा तो आपका पेपर वहां नहीं दिखाई देगा और उसकी कोई वैल्यू नहीं होगी. वो जर्नल में पढ़ा रहेगा क्योंकि जर्नल क्लोन जर्नल है, उसको स्कोपस और आपसे कुछ लेना देना ही नहीं है. ये देखिए, तो ये जितने भी पेपर्स हैं ये पेपर यहीं रहेंगे और थोड़ी देर में ये बंद हो जाएगा क्योंकि पकड़ा जाएगा. ऐसा ही सेम एक केस अभी यूजीसी ने भी एक लिस्ट दी है, मैं आपको यूजीसी की दिखाता हूँ. यूसी केयर डॉट यूनी पुणे डॉट एसी डॉट इन,
ये लिस्ट दिया है हमें यूजीसी, आप होम पर जाएंगे ऐसा पेज खुल के आएगा आपके आगे, यूजीसी कंसोर्टियम फॉर एकेडमिक एंड रिसर्च एथिक्स, और वहां पे अलर्ट लगा हुआ है, आपको इसमें कुछ भी चेक करने के लिए लॉगिन करना पड़ेगा, लेकिन अलर्ट को आप सीधा चेक कर सकते हैं, नो लॉगिन रिक्वायर्ड, लिस्ट ऑफ क्लोन जर्नल्स, लिस्ट ऑफ क्लोन जर्नल्स। इसमें इन लोगों ने क्या किया, जितने भी प्रिंट जर्नल्स हैं उनकी ई बना दिए, उनकी क्लोन्ड वेबसाइट बना दी और रिलीज कर दिए, और लोगों ने अपने पेपर्स पब्लिश करने शुरू कर दिए, जबकि ये लैंग्वेज के जर्नल्स है, पंजाबी, हिंदी, मराठी, बंगाली, तेलुगु, कन्नड़ा, और इन्होंने क्या किया, लोगों ने इसकी क्लोन वेबसाइट बनाकर चलाना शुरू कर दिया। मैं आपको दिखाता हूँ, अभी तो सब बंद हो गया बिकॉज ऑफ यूजीसी ने पकड़ लिया है, लेकिन कुछ वेबसाइट्स आज भी चल रही हैं। मैं आपको दिखाता हूँ हाउ डू दे लुक लाइक, ये देखिए, ये आलोचना चक्र ये है, ऐसे दिखती है ये। इसमें भी वही चीज आपको खासियत दिखेगी, एक तो ये कहेगा कुछ भी पब्लिश करो, जीमेल से बात करेगा, इम्पैक्ट फैक्टर 6.3 दिखा देगा, और ये भी दिखा देगा कि हाँ मैं आलोचना चक्कर में हूँ, मैं यूसी के लिस्ट में हूँ। लेकिन अगर आप इसकी दूसरी पिक्चर देखेंगे तो आपको दिखेगा कि ये तो पंजाबी में पब्लिश कर सकते हो और प्रिंट ओनली है, प्रिंट ओनली कैन नॉट हैव दी वेबसाइट, सो यू हैव टू हैव दिस केयरफुलनेस इन यू। एक और मैं दिखाता हूँ आपको, मुक्त शब्द है, बाकी लोगों ने अपनी वेबसाइट बंद कर दी है, लेकिन कईयों ने अभी अपनी वेबसाइट बंद नहीं करी है। मुक्त शब्द को आप देखेंगे, ये भी आपको वैसा ही दिखाई देगा, सेम चीज होगी, एक ही लोग हैं जो चीजें कर रहे हैं। अगेन जीमेल, अगेन फैक्टर 4.6, और ये इनकी यहाँ पे पिक्चर लगा देते हैं, और यहाँ पिक्चर में भी लिखा हुआ है कि ये मराठी में है, मुख्य शब्द इज इन मराठी, बट आप देखिए कुछ भी पब्लिश कर रहे हैं, सोशल साइंसेज, ह्यूमैनिटीज, इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजीज, एनीथिंग, और वो भी 48 आवर्स में। इनके रेट्स कम होते हैं, 2500 से 4000 रुपए में ये पेपर पब्लिश कर देते हैं, लेकिन ये कभी भी किसी भी डेटाबेस में नहीं जाएगा। एक और मैं आपको दिखाता हूं, सस्टेनेबल ह्यूमैनोस्फीयर, ये टेम्पररी डाउन कर दी इन्होंने वेबसाइट, इन्होंने एक बहुत ही बेकार वेबसाइट इसकी बनाई थी, जो ओरिजिनल जर्नल है वो जापान में है, मैं आपको दिखाता हूँ ओरिजिनल जर्नल, ये इन्होंने काफी पैसे कमा लिए तो इन्होंने टेम्पररी डाउन कर दिया, तो जितने भी ये क्लोन जर्नल्स हैं थोड़ी देर में बंद हो जाते हैं, ये इन्होंने अपना इम्पोस्टर नोटिस डाला था जापान वालों ने। प्लीज सी दिस, राइट, ऐसा ही एक और जर्नल है दैट इज इन तुर्की अदालिया, अदालिया जर्नल, बच्चों प्लीज शोर ना करो, अदालिया, लुक एट दिस जर्नल, ये भी देखिए बिल्कुल क्लोन है, फिर वही जीमेल से काम कर रहा है, इंपैक्ट फैक्टर 5.3 दिखा दिया है, बोल दिया कि मैं वेब ऑफ साइंस में हूँ, वेब ऑफ साइंस में हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, क्लैरिवेट एनालिसिस वेब ऑफ साइंस हो सकता है, बस वहां भी चेक कर लेंगे, लेकिन ये देखिए इन्होंने तो पिक्चर्स भी लगाई है एडिटोरियल बोर्ड में, इन्होंने थोड़ा और लेवल बढ़ा दिया है। चलो ये कह रहे हैं कि वेब ऑफ साइंस में, लेट्स गो टू वेब ऑफ साइंस एंड चेक इट देयर, एक हैंड्स ऑन कर लेते हैं, वेब ऑफ साइंस, वेब ऑफ साइंस में आप अपना आईडी बना सकते हैं, इट्स वेरी इजी, इज नो प्रॉब्लम इन दैट, गो टू वेब ऑफ साइंस, राइट, सो दिस इज वेब ऑफ साइंस, I will go for login and when I logged in, you can check that I will use with my Gmail ID. My password is already there. I just signed in. It will show you a MJN. MJN is Master Journalist. Master Journalist have all the journals included in it. So they are saying that they are there, Adalya. A-D-A-L-Y-A. Let's go to Adalya. Yes, it is there. Adalya is there. But just see. This journal is from Turkey. We will go to view profile page. और ये टर्की वाली वेबसाइट हमें लग नहीं रही है, ये देखो, ये देखने से लग नहीं रहा है ये टर्की की वेबसाइट है। अगर टर्की की वेबसाइट है उसको यूजीसी वगैरह के लोगो लगाने की क्या जरूरत है, और गूगल स्कॉलर और डीओआई पे भी मैं आऊंगा कि ये क्या चीजें होती है, इसका क्या रहता है। तो वेब ऑफ साइंस में हम गए, हमने देखा कि एनुअल है, इश्यूज एक आता है और टर्की में है, और इनकी वेबसाइट क्या कह रही है, कॉल फॉर पेपर एरिया देखिए, और वही
पिक्चर इन्होंने लगा रखी है राइट तो फिर हम वहां गए विजिट साइट जर्नल की वेबसाइट पर जाते हैं यहां से ये देखिए ये ओरिजिनल वेबसाइट है बहुत ही चलाकी के साथ ये लोग काम करते हैं इन्होंने यहां तक तो ठीक पिक्चर लगा दी इस वेबसाइट की ये देखिए ये रहा यहां तक तो इन्होंने इसकी वेबसाइट लगा दी राइट यहां तक तो उन्होंने वेबसाइट लगा दी और फिर यहां पे जीमेल आ गया editor.adaliajournal@gmail.com बिकॉज जीमेल से चला रहे हैं असली जर्नल तो ये पड़ा है तो ये रिसर्च अब आपको करनी है यू हैव टू सी एज एंड व्हेन यू सी अ जर्नल प्लीज गो टू द डेटाबेसेस वेयर दे से दैट वेयर दे क्लेम दे आर एनरोल्ड वन इज वेब ऑफ साइंस अनदर वन इज स्कोपस ओनली चेक दीज टू डेटाबेसेस एंड रेस्ट अश्योर्ड दैट द जर्नल विल बी कॉट बाय यू राइट सो एग्यू वी हैव डन architecture social sciences universal review and many other journals right so any questions ma'am till now so we good to go okay now have you understood the clone journals let's go to the predatory journals one more example of clone journal I will show you one more example that is a journal of a disaster recovery international journal of Psychosocial rehabilitation has just been discontinued by this Scopus. This has become a predatory journal. I will take you to that journal also. Disaster recovery and business continuity. जैसे आप खोलते हैं जरूरी नहीं है वो पहला जर्नल ही असली जर्नल हो ये देखिए आपने यहां खोला जस्ट सी दिस जर्नल ज्यादातर जो अच्छा जर्नल होता है चौथे पांचवें नंबर पे मिलता है ये फिर वही बात इस जर्नल ने भी ये बोला है कि लास्ट डे ऑफ एवरी मंथ कि मैं मंथली हूं विच इज डाउटफुल अ मंथली जर्नल कैन नॉट बी इंडेक्स्ड इन वेब ऑफ साइंस और इन स्कोपस चंपक नंदन से भी बुरा हाल है इनका फिर उसने ये बोला है कि मेरे पेपर देखो जरा आप इनके पेपर चेक करिए व्यू ऑल इश्यूज सर लाइक यू सेड दैट दीस जर्नल्स कांट बी मंथली सो व्हाट आर द मींस द रियल जर्नल्स व्हिच आर देयर So and, what will be the general duration, you know? General duration can be 4 months. मतलब एक साल में तीन maximum. Okay. और एक अगर special issue आ जाएगा तो चार. You just cannot publish more than that. You just okay. cannot. Sure. So ये पहला doubt ये होता है जो monthly बोलते हैं अपने आप को कि monthly वाले 99% cloned होते हैं क्योंकि जब आप उसकी website पर original पे जाएंगे तो आपको पता चलेगा. अब इस journal को हम check करते हैं ये कह रहे हैं कि ESCI का मतलब है Emerging Sources Citation Index. यानी ये web of science की बात कर रहे हैं. Web of science में हम गए Return to search result. यहां हमने इस जर्नल का नाम डाला और यहां सर्च किया मिल गया वेब ऑफ साइंस में है बट ऑस्ट्रेलिया में है व्यू प्रोफाइल पेज किया एनुअल है मैम देखिए इश्यूज पर ईयर वन और वो हमें क्या बता रहा है लास्ट डे ऑफ एवरी मंथ डाउट आ गया था ना माइंड में हमने रिसर्च किया तो वेब ऑफ साइंस पे जब हमने डाला तो जब हमने देखा कि लास्ट डे ऑफ एवरी मंथ बोल रहा है तो ये तो एनुअल है तो यहीं पे हमारा क्लियर हो गया कि ये तो इश्यूज पर ईयर एक है लेकिन वेबसाइट देखें कौन सी है उसकी हम जनरल वेबसाइट पे गए क्लिक किया इट विल टेक यू टू द ओरिजिनल वेबसाइट इज जस्ट ओपनिंग अप ये है ओरिजिनल वेबसाइट मैन इट इज बीन पब्लिश बाय नादिर पब्लिकेशंस इन ऑस्ट्रेलिया नॉट बाय सम एससीआरसी जो ये कह रहे हैं ये नहीं है वो एससीआरसी बाय इंडिया इन्होंने उसका क्लोन वर्जन पब्लिश कर दिया आप पेपर्स की शक्ल देख के आइडिया हो जाएगा ना फैक्टर्स इन्फ्लुएंसिंग प्रोस्पेक्ट्स विलिंगनेस टू परचेज इलेक्ट्रिक व्हीकल पाकिस्तान टेक्सटाइल इंडस्ट्री कुछ भी पब्लिश करेंगे ये लोग और अगर आप ओरिजिनल जर्नल पे जाओगे वो तो ईयरली है वो तो साल का एक जर्नल निकालता है ये उसकी ओरिजिनल वेबसाइट है लेकिन अब हमारी गलती कहां होती है जब हम इस जर्नल को टाइप करते हैं ना जब हमने इस जर्नल का नाम टाइप किया था मैं आपको उसी जगह पर लेके चलता हूं जब हमने इस जर्नल का नाम टाइप किया था ये देखिए तो ये पहला जर्नल है इसका मतलब ये नहीं कि यही सही होगा ये चौथा है सही ये बैठा है और आपने इन चीजों से भी बचना है IFERPJ ये जो कुछ लोग मिडल मैन जुड़ जाते हैं बीच में यू नीड टू बी केयरफुल ऑफ देम ऑल्सो बिकॉज मोस्ट ऑफ द प्रीडेटरी एंड क्लोन जर्नल्स आर वर्किंग विद देम दे विल टेल दैट वी विल पब्लिश योर पेपर ये देखिए
इन्होंने भी क्लोन जनरल को ही आगे बढ़ावा दिया हुआ है, राइट? सो दैट पर्सन आर इन्वॉल्व विद देम आल्सो, यू कैन सी दैट. सो इट इज ऑन नंबर टू, बट द ओरिजिनल जर्नल इज लाइंग एट नंबर थ्री. हियर इज द ओरिजिनल वेबसाइट विच वी जस्ट चेक्ड, राइट? सो वी हैव टू बी वेरी वेरी केयरफुल इन टाइम्स, राइट? ये हो गए आपके क्लोन जर्नल्स के एग्जाम्पल. देयर आर मेनी मोर. कुछ लोग आप भी मुझे बताएंगे तो मैं आपके साथ सर्च करूंगा. कमिंग बैक टू माय प्रेजेंटेशन, मोस्ट प्रीपेडेटरी क्लोन जर्नल्स विल नॉट हैव एनी सबमिशन डेडलाइंस. दे विल ऑलवेज चार्ज मनी, गिव यू अर्ली पब्लिकेशंस. मल्टीपल जर्नल्स होंगे इनके, सेम लोगो और आईएसएन मिलेगा आपको. फेक स्टैम्प्स ऑफ स्कोपस एंड वेब ऑफ साइंस मिलेंगी. और सिक्स पॉइंट जो मैंने आपको भी बोला, गूगल इंडेक्सिंग इज वेरी इजी एंड देयर इज नो साइंस इन्वॉल्व्ड इन इट. And it is not very useful in academics, but it gives you more citation. तो इतनी बड़ी चीज नहीं है कि अगर कोई अपने Google indexing लिख देता है या वो DY के stamp लगा देता है, कोई बड़ी science involved नहीं है इसमें, right? ये journal आपको मैंने दिखाया, ये हो गया, ये भी हो गया, book शब्द हो गया, AGVM is done, this is also done, verification is also done, IME publications पर चलेंगे. Let's go to predatory. Now predatory journals को कैसे देखते हैं? You check the Scopus content coverage, like this journal, 414, 3128, 3401. 100 से ज़्यादा paper publish नहीं हो सकते मैम. Not more than 100 in a journal. So you need to check the Scopus content coverage. As and when it keeps on rising, even Scopus is also checking. As and when it keep on rising, they keep on discontinuing the journals and they will tell them to discontinue. So these journals are predatory journals. They will be in Scopus list. बट बिकम प्रीडेटरी. प्रीडेटरी मतलब दे कुछ भी पब्लिश करेंगे और आपसे पैसे लेंगे और थोड़ी देर बाद वो अपने उससे बाहर हो जाएंगे. सबसे यूनिक से एग्जांपल है उसका जर्नल ऑफ क्रिटिकल रिव्यूज. लेट्स फाइंड इट आउट. ये उसका पेज है जर्नल का, विच सेज दैट इट इज नॉट लिमिटेड टू द स्पेसिफिक डिटेल्स ऑफ साइंस एंड इंजीनियरिंग, बट इज इंस्टेड डिवोटेड टू अ वेरी वाइड रेंज ऑफ सब फील्ड्स इन ऑल इंजीनियरिंग साइंसेज, फार्मेसी, मैनेजमेंट, सोशल साइंस एंड मैनेजमेंट. बहुत अच्छी बात है, कर सकते हैं आप. लेकिन जब आप इनके पेपर देखते हैं तो आपको आइडिया होता है कि ये तो कुछ भी हो रहा है. कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क ऑफ सोशल मैनेजमेंट एक्सलेंस मॉडल, कुछ भी पब्लिश कर रहे हैं. और एक सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट प्रेडेटरी जर्नल्स में जो देखी जाती है, क्लोन जर्नल्स में तो होता ही नहीं है, ये प्रेडेटरी जर्नल्स में ये गलत DOI इशू करेंगे. दिस DOI इज क्लिकेबल बट नॉट वर्किंग. आई विल क्लिक, इट विल नॉट टेक यू. ये चीज आ जाएगी. और ऑथेंटिक जर्नल कैसे होते हैं, जैसे अब हमारा अपना जर्नल है, करंट इशू पे जाएंगे, जून 2020, सी द DOI, क्लिकेबल, इट विल डायरेक्टली टेक यू टू द पेपर. Because the paper has been internet archived. कुछ झूठ नहीं है इसमें. But जितने भी predatory journals होंगे like this, ये कभी भी आपको चलता हुआ DOI नहीं देंगे. जब भी आप इनका DOI क्लिक करेंगे आपके आगे ये problem आएगा. अब इसको और check करते हैं, Scopus पर जाते हैं. Scopus में आपको ID ऐसा दिखेगा जब आप उसको खोलोगे. Sources पे आप क्लिक करेंगे, right? You will go for title. और यहां पर आप डालेंगे जर्नल ऑफ क्रिटिकल रिव्यूज. ये नीचे आ गया, स्कोपस इंडेक्स है बिल्कुल. अब इसकी डिटेलिंग चेक करते हैं. सो क्लिक किया, ये सब आप लोग आराम से कर सकते हैं, इसमें कोई साइंस इन्वॉल्व नहीं है, जस्ट प्रेजेंस ऑफ माइंड चाहिए आपको. अब आप देखें जरा कि सबसे पहले इसका सब्जेक्ट एरिया क्या है. फार्माकोलॉजी, टॉक्सिकोलॉजी, फार्मास्यूटिकल, मेडिसिन. और इसकी वेबसाइट क्या कह रही है, इसकी वेबसाइट कह रही है हम कुछ भी पब्लिश करने को तैयार हैं, बस आप हमें पैसे दे दीजिए, राइट? सो ये सारी बातें स्कोपस को पता चल जाती हैं. थोड़े दिनों के बाद ऐसे जर्नल्स आउट हो जाते हैं. तो आपको लगता है कि आपका पेपर स्कोपस जर्नल में आ गया, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे जब जर्नल आउट हो जाता है तो आपका रिसर्च भी लॉस्ट हो जाता है. DOI इनको चलता नहीं है. और दूसरी बात, प्रेडेटरी कैसे है, इसकी कॉन्टेंट कवरेज देखेंगे. ये देखिए 2899 डॉक्यूमेंट्स
एवरी डे इट इज इंक्रीजिंग एंड देयर पब्लिशिंग एनीथिंग, दो तीन महीने में आउट हो जाएगा और 10,000 रुपए पर पेपर ले रहे हैं तो आप देख लीजिए कितना पैसा कमा चुके होंगे, और देयर पब्लिशिंग एनीथिंग एंड दे आर अंडर रडार इन स्कोप. सो ये जो जर्नल्स है दे गो फॉर प्रेडेटरी कैटेगरी, इसका आपको ध्यान रखना है. इस तरह के जर्नल्स है, जितने भी जर्नल्स हैं जिनकी पब्लिकेशन देखिए पिछले साल तक बिल्कुल ठीक था ये 132, लेकिन 2020 में ये सोल्ड इनसेल. ऐसा ही एक और जर्नल था, विल गो टू सोर्सेज अगेन. इन सब जर्नल्स की कंप्लेंट होती रहती है, लोग करते रहते हैं. जर्नल ऑफ साइको सोशल रिहैबिलिटेशन, साइकोसोशल रिहैबिलिटेशन ओपन एक्सेस था, इसने भी अपने आप को ऐसे ही बेचा था. ये देखिए 283 थे, एकदम से 1150. नाउ दिस जर्नल इज आल्सो आउट ऑफ द स्कोपस लिस्ट जो भी जून 2020 में आई है. मैं कोशिश करूंगा वो भी लिस्ट भी आपको दिखा दूं, और मैं रश्मि मैम को भेज भी दूंगा तो रश्मि मैम आपको शेयर कर देंगे. ये उसकी वेबसाइट अभी खुल रही है, ये देखिए राइट वेबसाइट पे ऐसा इन्होंने कुछ नहीं बताया, बस एक वेबसाइट बनाकर एडिटोरियल बोर्ड भी इनका देख लेते हैं. डिटेल्स इसमें भी नहीं मिलेंगे आपको, ईमेल आईडी वगैरह राइट. ये भी जीमेल से ही काम करेंगे, थोड़ी बहुत इन्होंने लगा रखे हैं, लेकिन किसी का भी ईमेल आईडी नहीं है. आप किसी एडिटर को कॉन्टैक्ट नहीं कर सकते कि अगर आप उससे पूछें कि क्या है क्या नहीं करंट इशू. और कुछ भी पब्लिश किया हुआ है इन्होंने, कुछ भी पब्लिश किया हुआ, देखिए मेडिकल एप्लीकेशन के ऊपर है, हैंड फुट एंड माउथ डिजीज एवं डेंटल स्टूडेंट, सारे डेंटल देखिए अवेयरनेस ऑफ ड्रग अब्यूज. किसी डेंटल वाले को इन्होंने और बेच दिया होगा अपना डेंटल कॉलेज को यार. अब ये देखिए धनराज गणपति, 1, 2, 3, 4, 5 पांच पेपर एक ही पर्सन के हैं, आप सर्च कर लेना ये कौन है, 6 पेपर है इनका भी DOI नहीं चलेगा. ये देखिए राइट, तो ये सारे जो चोर है ना एक ही जैसे हैं. अवेयरनेस ऑन नट एलर्जीज अमंग स्कूल स्टूडेंट्स, धनराज गणपति राइट. क्लियर है मैम, यहां तक क्लियर है. आई विल शो यू वन मोर पब्लिकेशन IAEME. इनके भी जर्नल्स स्कोपस में आ गए थे, लेकिन दे हैव आल्सो सोल्ड देमसेल्फ एंड द जर्नल्स. इन्होंने तो पूरा स्कोपस इंडेक्सिंग ही क्लोन कर दिया, इन्होंने अपना ही बना दिया स्कोप डेटाबेस, स्कोपस का पैरेलल खड़ा कर दिया स्कोप डेटाबेस. ये देखिए आप अभी सर्टिफिकेट आएगा इनका, ये देखिए कोई स्कोपस डाबर वाला पेड़ बना दिया ऐसा जैसा स्कोपस यूज करता है, और अपना सर्टिफिकेट ऑफ जनरल इंडेक्स एंड टोटल स्कोपस का टोटल इन्होंने यूज कर लिया. ये भी देखिए इनका जनरल, ये देखिए एडिशन देखिए, इनकी भी डिटेल नहीं मिल सकती, पता ही नहीं है कौन है, चाहे मेरा नाम भी डाल दें ये लोग नाराज होके, और नीचे DOAJ वगैरह ये चलता रहेगा. डजंट मीन कि ये देखिए गूगल स्कॉलर, ये कोई इजी है, राइट क्लिक करके किसी लोगों को पिक्चर बनाओ और नीचे चलाना शुरू कर दो जिसको वेबसाइट बनानी आती है. डूबियस इंडेक्सिंग यूज करते हैं ये भी राइट. और फिर अगर आप अगर आप इनका चेक करो कि इनके पास कितने जर्नल्स हैं, ये देखिए अभी इनके जर्नल देखिए, ये देखिए अभी पेज 1 पे 25 है, पेज 2 है 50, पेज 3 है 75, तकरीबन 100-150 जर्नल होंगे. देखिए वाह 126 जर्नल्स, मतलब आप नाम लीजिए और ISN मिलते जा रहे हैं, 2 इश्यूज पर ईयर, और शुरुआती वाला तो चंपक नंदन ही मिलेगा आपको, 12 इश्यूज पर ईयर, देखा शुरुआती जो मैंने बोला था राइट. So, ये जो जर्नल्स हैं ये प्रेडेटरी जर्नल्स की कैटेगरी में आते हैं सारे जर्नल. अब बात आई DOI की, डिजिटल ऑब्जेक्ट आइडेंटिफायर भी अपना DOAJ पर डिस्कशन हुई हमारी अभी. DOAJ इज अ वेरी रिस्पेक्टेड रिनाउंड एजेंसी, डायरेक्टरी ऑफ ओपन एक्सेस जर्नल. इट्स स्टैम्प इज वेरी वेरी डिफिकल्ट, राइट क्लिक करके आप सेव इमेज करके तो लगा दोगे, ऐसे सेव इमेज कर लो, लेकिन इसकी जो ओरिजिनल स्टैम्प है उसको लेने के लिए बहुत बहुत पापड़ बेलने पड़ते हैं. 53 क्वेश्चन आपको भरने पड़ते हैं जर्नल के रिगार्डिंग, 54 क्वेश्चन.
तो जाके आपको DOAJ की स्टैंप मिलती है. एंड देन देयर आर क्वालिफायर्स आल्सो, प्लीज सी दिस क्वालिफायर, इफ वन ऑफ देम इज मिसिंग यू विल नॉट गेट द स्टैंप. हियर इट इज DOAJ द क्वालिफायर. आर्काइवल अरेंजमेंट होना चाहिए, परमानेंट आइडेंटिफायर्स होने चाहिए, आर्टिकल लेवल मेटाडेटा होना चाहिए, मशीन रीडेबल CC लाइसेंसिंग इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, रीयूज एंड रिमिक्सिंग ऑफ कंटेंट होना चाहिए, डिपॉजिटेड पॉलिसी होनी चाहिए और व्हाट नॉट. इफ यू डोंट हैव ऑल दीज थिंग्स यू विल नॉट बी एबल टू गेट अ DOAJ स्टैंप. बट इसकी पिक्चर आप खींच के लगा दीजिए, कोई बात नहीं, लेकिन ये आपका काम है एज ए रिसर्चर इस चीज का ध्यान रखना कि DOAJ की स्टैंप बड़ी मुश्किल होती है. अगर किसी ने लगाई है दैट मीन्स कि वो भी फिर फर्जी ही होगा, तो वो भी आपको एक प्रेडेटरी एंड क्लोन जर्नल की तरफ लेके जाता है DOAJ स्टैंप. देन गूगल स्कॉलर, इफ यू टाइप गूगल स्कॉलर, गूगल स्कॉलर इंक्लूजन इंडेक्स जर्नलिस्ट, कोई ऐसी बड़ी चीज नहीं है ये, इसमें जाके आप चेक भी कर सकते हैं. लेकिन गूगल स्कॉलर जो भी चीज ऑनलाइन है वो पब्लिश हो ही जाती है गूगल पर, तो इसलिए गूगल स्कॉलर्स की कोई मैं ज्यादा इसमें कोई रिस्पेक्ट नहीं करता कि गूगल स्कॉलर में हमारा जर्नल जाना चाहिए. गूगल स्कॉलर किसी ने लिख दिया तो बहुत बड़ी बात है. जितने भी OJS जर्नल है, ओपन जर्नल सिस्टम OJS सिस्टम को लेते हैं, वो सब गूगल स्कॉलर में अपने आप आ जाती है. तो गूगल स्कॉलर डजंट मेक एनी डिफरेंस टू एनीबॉडी कि उसका गूगल स्कॉलर इंडेक्स जर्नल है, नो इश्यूज. UGC केयर उसे नहीं मानते. अब अगर हम UGC केयर पर ही वापस आते हैं जहां से हमने शुरू किया था, Here it is. ये अलर्ट से आपने क्लोन जर्नल्स देख लिए थे, ये 28 हैं, 26 हैं ये 26 तो आप ध्यान रखना, तथा आप एंड इसका तो आप ध्यान रख ही लेना, लेकिन इसके अलावा भी UGC कई कुछ समय बताती है. उसके लिए हम सबसे पहले इसमें लॉगिन करेंगे. UGC केयर unipune.ac.in लॉगिन किया, दिस इज माय पेज, नाउ आई एम लॉग्ड इन. नाउ देयर आर टू लिस्ट, ग्रुप 1 एंड ग्रुप 2. We'll go to group 1. On the left hand side, you can go for search. You can put the name of the journal. On the right hand side, there is Scopus and Web of Science journals. Those who are Scopus and Web of Science are automatically in. But there is a but. List of journals removed from group 2. Kuch aise journals ki list hai, 77 journals. Those who are still in Scopus but are removed by the UGC because of the publishing ethics concern or money minting concern. तो ये जर्नल्स की लिस्ट भी आपके पास होनी चाहिए. मैं सीधा लास्ट में आता हूं. 77 जर्नल है ये जो UGC में आपको नहीं मिलेंगे लेकिन आपको स्कोपस में दिखाई देंगे. तो इस चीज का भी आपको ध्यान रखना है कि UGC के पास भी अलग से कंप्लेंट्स आती हैं जो जर्नल इस तरह की हरकतें करते हैं. तो UGC कैन रिमूव दिस जर्नल फ्रॉम देयर लिस्ट, बट यस दे कैन बी इन स्कोपस, देयर इज नो इश्यूज, दे कैन बी इन स्कोपस. कई अच्छे बड़े बड़े जर्नल्स इसमें उनके नाम आए हैं जो अब UGC केयर लिस्ट में नहीं है लेकिन स्कोपस में हो सकते हैं. तो दिस यू हैव टू बी केयरफुल, इसको भी आप लोग चेक करेंगे और ये सारी चीजें आप यहाँ पर आकर चेक कर सकते हैं UGC की वेबसाइट पर आकर. दिस हाउ वी आर कीप ऑन डूइंग द चेकिंग. एक और इंपॉर्टेंट लिस्ट है हमारे पास जो अभी UGC ने उसको वैल्यू नहीं दी लेकिन इट इज वेरी वैल्यूएबल इन मैनेजमेंट इंस्टीट्यूशन, दैट इज ABDC लिस्ट. This is the ABDC list. This is for IIMs and management institutions. इन्होंने एक बड़ा important point लिखा है, ये वाला. In 2019, for the first time in the history of ABDC journals list, ABDC journal quality list, the number of journals removed from the list has exceeded the number added. पहली बार इनके इतिहास में ऐसा हुआ है कि journal की जो इन्होंने remove किए हैं, वो उससे, बताइए वो उससे ज़्यादा हैं. आने वाले कम है, जाने वाले ज्यादा है, क्योंकि उनके पास भी लिस्ट ऑफ प्रीडेटरी बहुत ज्यादा हो चुकी थी और उनके जर्नल्स भी बहुत ज्यादा प्रीडेटरी में फंस चुके थे. नॉट इन क्लोनिंग बट मोर इन प्रीडेटरी. प्रीडेटरी जर्नल्स आर आल्सो वेरी वेरी डिफिकल्ट टू फाइंड बिकॉज वो पता नहीं चल पाता एकदम से कि कब प्रीडेटरी हो जाएगा कोई. तो इस चीज का आपको यूजली ध्यान रखना पड़ता है कि जो स्कोपस की लिस्ट है वो Q1 और Q2 वाले ठीक रहते हैं. Q3 और Q4 थोड़ी सी वॉलेटाइल रहती है लिस्ट, उसमें उतार चढ़ाव आता रहता है. Q1 Q2 जर्नल्स आर स्ट्रॉन्ग जर्नल्स फॉर पब्लिशिंग, उसमें आपको ज्यादा से ज्यादा पब्लिश करना चाहिए. और ABDC लिस्ट और वेब ऑफ साइंस और UGC,
तो इन चार लिस्ट का आपको आगे जाके अपनी रिसर्च में ध्यान रखना है कि आप इन चारों लिस्टों को देखते रहेंगे। अब आते हैं उस पर, साइटेशंस पर। आई विल टेक यू टू द प्रेजेंटेशन। चेक स्कोपस कंटेंट कवरेज भी डिस्कशन विच इज वेल बियॉन्ड परमिसिबल लिमिट। इनकी लिमिट बढ़ जाती है, देखिए परमिसिबल लिमिट से ज्यादा है 25-32, ये रिमूव हो गया है, इस पर बात होगी। हाँ थोड़ा सा इस चीज पर भी अब आप ध्यान दें कि कौन कौन सी हमारी साइटेशंस होती है, क्योंकि बार बार इस पर डिस्कशन होती है। सो वन इज SCI, ये वेब ऑफ साइंस की साइटेशंस है। वन इज SCI, SCI इज फॉर क्लिनिकल नेचुरल एंड अप्लाइड साइंसेज। सो दोज हु आर इन सोशल साइंसेज ऑल आर इन मैनेजमेंट, दे शुड नॉट वरी अबाउट SCI इंडेक्स। उनको कभी ऐसे इंडेक्सिंग के लिए ना जाना है, ना कोशिश करनी चाहिए। सेकेंड इज सोशल साइंसेज साइटेशन इंडेक्स, दिस इज फॉर अस फॉर सोशल साइंसेज। सो अवर्स इज SSCI, एंड देन वी हैव AHCI, आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटीज, दिस इज फॉर आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटीज साइटेशन। देन इमर्जिंग सोर्सेज साइटेशन इंडेक्स। तो ये चार इंडेक्सिंग है जर्नल्स की बस, जो वेब ऑफ साइंस देता है, बाकी कोई इंडेक्सिंग नहीं है, बाकी सब DBS है। और एल्सवेयर देता है स्कोपस इंडेक्सिंग, राइट। इन बुक्स वी हैव BKCI, इन कॉन्फ्रेंस वी हैव कॉन्फ्रेंस प्रोसीडिंग्स साइटेशन इंडेक्स CPCI, ऑलरेडी सर और डिसिप्लिन्स। इन साइटेशंस का भी आपको ध्यान रखना है कि ये वाली होती है। क्रॉसवेब मेटा डेटा मैनेजर, अ क्रॉसवेब मेटा डेटा मैनेजर क्या करता है, जस्ट शो यू दैट आल्सो, वी हैव अवर यूनिवर्सिटी अकाउंट इन इट। इसको यहां से हम ओपन करने की कोशिश करते हैं। क्रॉसवेब मेटा डेटा विल टेक यू टू हाउ टू जनरेट द DOI। This is our university account, password, I will log in. Here it is, Journal of Content, Community and Communication. Here we have given the DOI to all the research papers. ऐसे इनका metadata convert करके इसको आप machine readable बनाते हैं, actions में जाकर इसको करते हैं, add करते हैं, और जब आप इस पर click करते हैं, इसको अगर आपने click किया, it will directly take you to the paper. So ये effort वाला काम है, ये मेहनत वाला काम है, इतनी आसानी से नहीं होता। आप प्रीडेटरी क्लोन जर्नल्स इन चीजों को बिल्कुल नहीं करते, क्योंकि इससे आपका मेटा डेटा इकट्ठा हो जाता है ऑनलाइन, और आपके जर्नल को ऑथेंटिसिटी प्रूव करनी पड़ती है टू गेट द DOI। दे विल नॉट गिव यू द ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन एंड थिंग, सो देर विल बी नो DOI, एंड इफ अ DOI इट विल बी रॉन्ग DOI। सो ये मेटा डेटा आपको कभी भी नहीं मिलेगा। क्रॉसरेफ की कंपनी से आपको मिलता है, एंड यू पे सम मनी ऑल्सो टू देम, ओनली देन दे विल इश्यू यू द मेटा डेटा। दैट इज 10.31620 is my DOI forever. This is forever for my journal. And the rest I have to maintain. Now I will again go back to the presentation. UC Careless we discussed, Scopus we discussed, Web of Science we discussed, that is MJL. Master Generalist, Orchid ID, everybody must have the Orchid ID. New big journals are now going for it. वो ये कह रहे हैं कि आपका सबका अपना Orchid ID होना चाहिए। तो मैं आपको वो दिखाता हूँ। वैसे तो काफी लोगों का आपका बना होगा, यू आर इन ए बिग यूनिवर्सिटी, बिग कैंपस। मेंडले भी होना चाहिए, ऑर्किड भी होना चाहिए। आई विल गो टू मेंडले आल्सो, दिस इज माय ऑर्किड आईडी। व्हेनेवर यू अप्लाई फॉर ग्रांट्स इन फॉरेन कंट्रीज, दे विल जस्ट आस्क फॉर योर ऑर्किड आईडी, नो CV एंड नथिंग। वहीं से उसको आपका सारा डाटा निकल के आ जाएगा। दिस इज माय साइन इन, आई विल जस्ट साइन इन। So this is my Orchid ID. It has all the details, my education, my qualification, my positions, my work, my IDs, Scopus author ID, research ID,
membership and name, fundings. I got 10 fundings till now. Papers published 19. So it will be taken by itself. ये अपने आप अपना data उठाता है, ये देखिए. आप manually भी feed कर सकते हैं, ये automatically उठाता है. तो ये आपकी जो digits हैं, sacrosanct हो जाएगी. Sacrosanct है. आप जिस किसी को भी भेजोगे आपको ऑर्किड आईडी, वो आपकी डिटेल्स चेक कर सकते हैं. जो भी आपके ऑनलाइन स्टेशन हैं, जो भी आप वेबसाइट देना चाहते हैं, या जैसा भी आप इसके साथ करना चाहते हैं, यू शुड यूज इट. सो ऑर्किड इज द पैन नंबर ऑफ अ रिसर्चर. यू कैन से इट लाइक दिस, राइट? ऐसा ही आपको मेंडले है. ये मेरा मेंडले का आईडी है. आप फीड पर जाएंगे, मेंडले में आईडी, ये आपका जीमेल से ही बन जाता है. जैसे ये देखिए, माई आईडी इज विद जीमेल ओनली. The ID which I use for Elsevier. Mendeley is a product of Elsevier. EndNote is a product of Clarivate. So Clarivate and Elsevier are in competition of their own. So दोनों के अपने अपने product सीखेंगे आपको. ये Mendeley है. Mendeley में कुछ भी अगर आपके नाम पर आता है, आपको देखने लग जाएगा. Like अभी I have just taken a lecture in Kurukshetra HRDC Center. It was in news, so it was there. So Mendeley ने अपने आप इसको pick कर लिया. So here is that news. तो जितना भी आप इस पे देखिए, UBC का HRDC Center था, वहां पर ये न्यूज फेक एंड क्लोन जर्नल्स को मैंने वहां भी साथ पकड़ा था, ठीक है. इसके अलावा और भी जितने भी यहाँ पर मैंने लिया था, वहां पर जहां जहां आई गो और मैं रिसर्च पब्लिश कर रहा हूँ, वेबिनार ऑन डिटेक्टिंग फेक जर्नल्स, इट वाज इन भोपाल, वेयर इट वाज इन द ट्रिब्यून चंडीगढ़, वेयर एवर आई गो एंड पब्लिश समथिंग, Mendeley विल टेक केयर ऑफ दैट. Mendeley विल टेक द डेटा ऑफ दैट एंड एज एंड व्हेन आई ओपन माय Mendeley, इट विल गिव मी दैट डिटेल्स. इट हैज अ साइटेशन अपडेट्स. मेरी आज तक कितनी साइटेशंस हुई हैं, आर्टिकल सजेशंस, लाइब्रेरी रिसेंट पब्लिश आर्टिकल, एवरीथिंग, फंडिंग मेरी कोई हुई है, डेटा सेट्स, लाइब्रेरी एंड एवरीथिंग. सो Mendeley इज बाय Elsevier, राइट? सो आपको Clarivate और Elsevier दोनों के उसका थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा कि दोनों कंपनी अलग अलग है और दोनों के क्या क्या एरियाज हैं, किस किस चीज पर वो लोग काम करते हैं. तो कन्फ्यूजन नहीं होनी. इज देयर एनी कन्फ्यूजन, यू कैन कॉन्टेक्ट अस ऑल्सो. मैं अभी आपको एक और चीज दिखा रहा हूँ. वी हैव रिसेंटली लॉन्च्ड द ईमेल हेल्पलाइन. Here it is. This is the email helpline for you. I will show you our center also, our working also. Center for Detection of Fake News and Disinformation. I went to Singapore, selected by Google for 15 days of training in Singapore in December 2019 before the pandemic in their Asia Pacific headquarters. And there we were trained for how to detect and catch fake news and disinformation. While I was working with them on this area, I just came across these fake clone and predatory journals and I took up this issue. So I worked with it. So the helpline would be for everybody, cdfnd@gwa.mit.edu. Just write the email and the name of the journal. We will answer your query in 48 hours. In 48 hours, we will catch back to you with any problem you're having about that journal or anything that you would like to know about that journal. Please write down to us. We will be happy to answer you. And it is free of cost. We do not charge anything for these kind of things. cdfnd@gwa.mit.edu. Now coming back to presentation again. Next is who is domaintools.com. Now this tells us when was a website made. This is a page and this is a website. Let's open this. Let's open this also. Who is domaintools.com? It will tell us when this website was made. So most of the cloned and predatory websites are just recently made. Most of the cloned websites like apcjss.com. This website is of Journal of Social Sciences, the first journal which we checked. Journal of Social Sciences. I'll just show you that journal. apcjss.com. Journal of Social Sciences. The journal says that it has a Scopus coverage from 1999. 20 saal purana hai ye. Lekin jaise hum isko wahan utha kar command C, we will put it there. You can see this. It is only 300 days old. सिर्फ 300 दिन पुरानी वेबसाइट है, जबकि ये तो 1999 से है. लेकिन अब हम अगर ओरिजिनल जर्नल का डालेंगे इस पर, अगर हम इसकी वेबसाइट डालते हैं, ये वाली,
ये देखते हैं कितनी पुरानी है। इससे भी आप लोग पता कर सकते हैं कि कौन सा जर्नल कितना पुराना है और कब से चल रहा है, और जितने भी क्लोन प्रीडेटरी सब आपको दो दो तीन तीन साल पुराने मिलेंगे। रजिस्टर टेकन है, देखिए वैलिडेशन रिक्वायर्ड, आई एम नॉट अ रॉबर, ये लॉग इन कर रहा है और कुवैत में है, राइट। अब इसको और एलैबोरेट करने के लिए आप इसमें और चीजें पढ़ सकते हैं, लेकिन अगर हमने इसको, चलिए इसमें ऐसा है कि अगर इसके बारे में अच्छी से जानकारी मिली, लेट्स फाइंड आउट सम अदर क्लोन जर्नल, मुक्त शब्द और ये बाकी जो जर्नल्स हैं उस पर रिसर्च कर, ये वाला चेक कर लेते हैं। ये देखिए only 256 days old, वो 300 थी, ये 256 थी, जबकि जनरल तो बहुत सालों से स्कोपस में इंडेक्स्ड है। सो दिस इज हाउ यू चेक इट ऑन whoisdomainstool.com। सारी वेबसाइट्स की आप यहाँ चेक करेंगे, मैं आपको अपनी MIT यूनिवर्सिटी चेक करवा देता हूँ, 20 साल पुरानी वेबसाइट मिलेगी आप। So these are the things that now we have to be carefully see. ये देखिए 5908 days old, right? ये आपको इन सब चीजों को चेक करना है इसमें, right? Coming back again to my presentation, ये उसका पिक्चर है, ये देखिए 287 days old था ये जनरल, लेकिन वहां बता रहा है कि 20 अब तो 300 डेज हो गए, मैंने पिक्चर 13 दिन पहले ली थी, वहां बता रहा है 20 साल पुराना है। DOAJ स्टैम्प क्वालिफायर्स, थैंक यू मैम, आई थिंक आई एम रेडी फॉर क्वेश्चंस, सो लेट्स गो फॉर सम क्वेश्चंस एंड हैंड्स ऑन विद सम जर्नल्स, एंड दीज आर माय डिटेल्स एवरीबॉडी, CDFND, प्लीज राइट एन ईमेल, वी विल गेट बैक टू इन 48 आवर्स, माय मोबाइल नंबर फॉर एनी व्हाट्सएप इन्फॉर्मेशन एंड माय ऑफिशियल ईमेल आईडी वेयर आई एम वर्किंग। Over to you, ma'am. Thank you, sir, for the insightful session. It was immensely knowledgeable and apt for the current scenario. Knowledge is having the right question. Intelligence is asking the right... Knowledge is having the right answer and intelligence is asking the right question. With this, I would now like to request Professor C.P. Rashmi, ma'am, HOD Department of Journalism and Mass Communication, IES University, to commence with the question and answer session. So thank you, sir. That was so informative. So there are certain questions from our audience from Facebook Live. So yes. So one of the question is, what if I have already submitted a paper in a fake or a predatory journal? Can we resend it to another journal? If it is published, it will be in Internet Archive. You just cannot send it anywhere because Turnitin will catch it. If you want to do it, you just withdraw that paper first from that journal and then see whether they remove it from the Internet Archive only or not. If they do not remove it from the Internet Archive, the paper is gone. You will never be able to publish it again anywhere. So what if they are not removing it, or they just means they just stopped and went away? You can ask them. In that case, what happens? You can ask to the cyber police and can lodge a case against them, because they have befooled you. They have told you that your paper will be in Scopus databases, and if your paper is now not in Scopus databases, you can claim that you have fooled me, and a case of forgery can be done against them. This is the only way you can get after them. That is why I am giving these presentations, because your paper will now not be given to anybody else, because now you know a couple of the journals, and so you will be surviving this. So, but now if it has happened earlier before my presentation, now the ball is in publisher's court, that what does he do to that? So how does your center can help in this case if something like this happens to somebody? We can give you some out of the box things that how you can manage it. Not here at this forum, but we can help you in catching them. And because it's now a big forum and everybody is listening to us, so yes, there are a couple of tools from which we can get back to them. But try to avoid publish in them, and if it has been published,
try to withdraw, and if they are not withdrawing, we'll get back to you. We will you contact us separately, we'll help you. Okay, so do authentic, the another question is, do authentic journals also charge money? Yes ma'am, I will just show you a journal. Good journals sometimes charge money. There is a journal named Big Data and Society. It is number one journal in the field of media, and it is a SAGE journal. Their APC on the front page, their APC is $1,500. So yes, companies, publishers like these can charge, and they might charge, but not these fake predatory and clone journals. You go to this journal, this website is visible, ma'am? Yes. Yes, this is a journal description. Here it is, you can see. $1,500, ma'am. So, sir, if they are also charging, then what is the criteria? I mean, many a times it is said that fake journals, the good journals don't charge. Open access charge, ne? Like, if a chapter of a book, I will just show you my book, which has been published in US, Social Media. Here it is, Environmental Awareness and Social Media. If you want to buy a book chapter, which is of $37, this book chapter, this is my book, edited by me and one of my colleague. It is published in IGI USA. It is of 14,000 rupees in Indian currency. Now, if I want to forfeit this 14,000 rupees, it will be an open access book, right? Because I will be paying from my money. Now, if you want that this $37, ye free ho jaye, man. Ye free ho jaye, to publisher aapse paise lega iske. Okay. तो अगर आप चाहते हैं कि आपका पेपर से जैसे जर्नल में ओपन एक्सेस में पब्लिश हो, जिसकी बहुत डाउनलोडिंग है, बहुत कुछ है, तो दे विल आस्क फॉर $1,500 एंड देन योर पेपर इज फ्री एंड ओपन एक्सेस एंड एवरीबॉडी कैन डाउनलोड इट. सो इट्स अ यूनिक कॉन्सेप्ट ऑफ ओपन एक्सेस, ग्रीन एक्सेस, ओपन एक्सेस एंड ऑरेंज एक्सेस. ये बहुत बड़ा एक वाइड टॉपिक है. तो अगर आपको पैसे देने हैं, अगर आपको एनीबॉडी इज आस्किंग, सो इट कैन बी सेज, स्प्रिंगर और समबडी एल्स, नॉट दीज clone and predatory journals working with Gmail IDs. Okay, so you want to say that if we want to publish our paper in open access journal, so yes, they charge, but that doesn't open mean that they will publish your yes. paper overnightly, is that yes, true? Yes, open access publish like Sage, Nature, IGI, big publishers, jo bahut bade publishers hain, wo aise open access publishing ke charge le sakte. Ye nahi jinki cloned websites aur jo kal band ho jayenge, jo sirf 300 din pehle khuli hai website. अगर बिग डेटा एंड सोसाइटी की वेबसाइट को हम चेक करें, बहुत पुरानी वेबसाइट है ना. सो हियर आल्सो द क्राइटेरिया व्हिच गोस इन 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 योर पब्लिशिंग गुड पेपर्स इन गुड जर्नल्स विल रिमेन सेम, दैट दे विल टेक योर पेपर, दे विल हैव अ डेडलाइन, इट विल नॉट पब्लिश मोर देन यू नो 3 इश्यूज अ ईयर, समथिंग लाइक दैट. ये देखिए, वेबसाइट पे जाएं, साइन इन कर सकते हैं, इंस्टीट्यूशन का अकाउंट बना लें. ये इंपैक्ट फैक्टर 4.5 अगर है, चेक करो कहाँ पे है. पहले तो वेबसाइट ओरिजिनल लग रही है, ये देखिए वेबसाइट ओरिजिनल है बिल्कुल, क्योंकि सेज वगैरह है, उसको चेक भी कर सकते हैं. JCR देखिए, जनरल साइटेशन स्कोर भी आ गया इसका, जो वो है 2 years का, देन स्कोपस का भी है. तो इस तरह से आपको इसको एक्सप्लोर करना पड़ेगा. आज आपको मैंने जितनी क्लोन वेबसाइट दिखाई है, वैसी एक भी नहीं है, ये वैसे बिल्कुल भी नहीं दिखाई दे रही. तो अब आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा देखते ही कि कौन सी. ये देखिए DOAJ में है, तो इसको DOAJ में आप चेक कर सकते हैं. चलो अभी ये भी एक प्रैक्टिस हो जाएगी, DOAJ में बिग डेटा एंड सोसाइटी को चेक कर लेते हैं. ये अपना DOI सर्च 15,000 जर्नल है, इसमें सर्च कर लेते हैं बिग डेटा एंड सोसाइटी. मे बी लॉग इन मांग सकता है, ये लॉग इन करना पड़ेगा. Forget. तो ये सारी चीजें ऐसे आपको वन बाय वन में स्टेप्स करते रहने पड़ेंगे. अब पब्लिशिंग इंपॉर्टेंट नहीं है, अच्छा जर्नल मिलना इंपॉर्टेंट है. पब्लिशिंग के लिए तो लोग रेडी होंगे इंडिया में, लेकिन जर्नल्स आर फूलिंग देम. अभी इनकरेक्ट आ रहा है, फॉरगेट ढूंढना पड़ेगा, लेकिन और भी इसमें आप जाकर अच्छे से मिल जाएगा आपको. यहाँ पर यहाँ कर लेते हैं, ये रहा बिग अर्थ डेटा है, बिग डेटा एंड सोसाइटी भी आपको मिल जाएगा. जर्नल्स में इसने अभी नहीं दिखाया, देखिए एपीसी भी दिखाया ना, ये देखिए 1000 USD
राइट में सब आते रहेंगे आपके पास. जनरल हैज अ डी वेज स्टैम्प, आर्टिकल प्रोसेसिंग चार्जेस, सब्जेक्ट, सब चीजें आपको यहां मिल सकती है इनके बारे में. डेट व्हेन व्हेन एडेड, राइट. इसमें टाइटल, लेट मी चेक द स्पेलिंग ऑफ माइन. ऐसे आपको इस पर रिसर्च करते रहना पड़ेगा. So which means there is no harm in publishing in open access journals. Open access, so but with big publishers, man. So how will we know that whether they are very big publishers? तो आप देखिए ना, Sage, Springer, Wiley, Emerald, IGI, ऐसे बड़े-बड़े publishers 15-20 की मैं list इस बार नहीं आई. आपने अच्छा किया. I will do that in my next presentation. मैं 15-20 बड़े publishers के नाम भी डाल दूँगा कि इनके साथ ही आप deal करें, जिसमें आपको कभी भी कोई स्टैंड अलोन पब्लिशर नहीं मिलेगा जो आपको वो उसमें दिखाई देगा. स्टैंड अलोन पब्लिशर्स की दिक्कत आती है, जो बड़े वाले हैं, ब्रिक ब्रांड है, उनमें कोई दिक्कत नहीं आती. Okay. So there is a participant who wants you to explain a little more on Mendeley and you know and how to go about it. Big Data Society मिल गया हमें, ये रहा. Okay. वो मेरे स्पेलिंग में मिस्टेक आ रही है. हाँ, Mendeley के बारे में जानना तो उसके ऊपर तो पूरे 2 घंटे अलग से चाहिए, लेकिन मैं आपको ब्रीफ दे देता हूँ. Mendeley will look like this. जब आप Mendeley में लॉगिन करेंगे, आप ऐसे दिखाई देगा ये. राइट साइड पे आपका नाम और डिटेल आ जाएंगी, और ये सारे लोगोस आपको, सारे आइकन्स आपको मिल जाएंगे, और लेफ्ट हैंड साइड पे ये मिल जाएगा फिल्ट्रेशन प्रोसेस. इसको इस तरीके से आप यूज करते जाएंगे. जहां जहां आपका नाम आया है ऑनलाइन, वो आपको अपडेट करता रहेगा, चाहे वो साइटेशन है, चाहे वो इवन न्यूज पेपर है, बट इंग्लिश है, राइट. और आप अपने रिलेटेड आर्टिकल्स के सजेशन आपको मिलते रहेंगे. जिस तरीके के आर्टिकल्स आपने उसने ढूंढे, उससे रिलेटेड आर्टिकल्स के सजेशन आपके पास आते रहेंगे, राइट. साइटेशन अपडेट आता रहेगा आपके पास, और आप अपने रिसेंटली पब्लिश आर्टिकल्स भी देख सकते हैं. ये रहेगा, ठीक है. इसको आप मैनुअली अपडेट कर सकते हैं, फिर आप सजेस्ट कर सकते हैं, ग्रुप्स बना सकते हैं, डेटा सेट सबमिट कर सकते हैं. इसमें बहुत कुछ है मैम, कुछ पेपर्स को आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, काफी कुछ और भी है इसमें. Mendeley is not that कि इसको आप 10 मिनट में कर लेंगे. It's good to use Mendeley, पर Mendeley याद रखना is from elsewhere, and इनका जो पैरलर है वो एंड नोट है, जो आपको क्लैरिफाइड करना. मैं आपको एंड नोट भी दिखा देता हूँ. ये देखिए, एंड नोट है क्लैरिफाइड का. तो सब ये दोनों ही आपस में कॉम्पिटिशन है, तो इनका आपस में ये चलता रहता है. अगर आप एंडनोट पर काम करना चाहते हैं, आप एंडनोट पर भी काम कर सकते हैं. यस मैम. सो व्हाट इफ somebody's पेपर इज पब्लिश्ड ऑन एन ऑफलाइन जर्नल, देन कैन हाउ Mendeley बी यूज्ड फॉर दैट? ऑफलाइन जर्नल्स का मैम कोई डेटा नहीं है. ऑफलाइन जर्नल्स तो सिर्फ यूजीसी एक्सेप्ट कर रही है. स्कोपस में आप जा ही नहीं सकते अगर आप ऑफलाइन हो. यू नीड टू बी ऑनलाइन, और ऑनलाइन में भी 3 साल आपको ऑनलाइन होना रहता है, तब जाके स्कोपस आपको कंसीडर करता है. इसमें आपको एक चीज का ध्यान रखना, मैं बताना भूल गया था, कोप गाइडलाइंस, कोप पब्लिकेशन एथिक्स, जो इंडिया में अपना आया है कमीशन ऑफ पब्लिकेशन एथिक्स, वो इस पर आया है. कोप दुनिया की सबसे बड़ी एजेंसी है जो यूके में है जो प्लेजरिज्म और एथिक्स पे काम करती है. इसके ऊपर भी हमें डीप रिसर्च करनी पड़ती है, काम देखना पड़ता है. अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है, एलिगेशंस, डेटा रिप्रोड्यूसिबिलिटी, अगर कोई प्लेजरिज्म करता है तो उससे कैसे बचना है, ये हमारे लिए है जो एडिटर्स हैं, और आप जैसे लोगों के लिए भी जो यंग रिसर्चर्स अब इस फील्ड में आए हैं, कि कैसे आपने इन सब चीजों से ध्यान रखना और कैसे बचना है. एक और सॉफ्टवेयर है मैम, साइट दिस फॉर मी .com. ये सॉफ्टवेयर आपको सिखाता है कि आपने किस तरीके से ऑनलाइन साइटेशन देनी है, क्योंकि आजकल हम लोग साइटेशन देने से घबराते हैं और हम फिर प्लेजरिज्म की तरफ चले जाते हैं और उसमें फंस जाते हैं. तो साइट दिस फॉर मी helps you making citations. तो ये भी अगर आप अभी मैं आपको दिखा देता हूं, ये जब तक खुलता है. ये रहा, ये मैंने कुछ बिब्लियोग्राफीज आज बनवाई थी, मैं अपनी क्लास में ये करवाया था. तो इसमें आपको एड न्यू रेफरेंस पर आप, ये आपका आईडी है, आप इसमें अपना लॉगिन कर सकते हैं. इट्स फ्री. थोड़ी सी इसमें राइट साइड पे, लेफ्ट साइड पे एडवर्टीजमेंट दिखेगी, वो थोड़ी सी आपको देखनी पड़ेगी. एड न्यू रेफरेंस, एड दिस रेफरेंस, आपको 38 टाइप्स की बताता है कि आप साइटेशन बना सकते हैं. मैंने शायद पहले खोला हुआ है ये, मैं वो वाला अकाउंट बता देता हूँ. ये रहा,
ये रहा, आपने एड न्यू रेफरेंस पे क्लिक किया, ये देखिए चूज योर सोर्स टाइप वेबसाइट जर्नल बुक मोर 38 टाइप्स की साइटेशंस मैम आप बना सकते हैं जस्ट टू अवॉइड प्लेजरिज्म। तो ये आपको मैन्युअली इसमें डिटेल्स डालनी है या ये ऑटोमेटिकली भी उठा लेता है, जैसे चैप्टर ऑफ एन एडिटेड बुक पर आप गए क्लिक किया, इसमें डिटेल्स आप भरेंगे मैम, नीचे एड रेफरेंस पे क्लिक किया, यू विल गेट द साइटेशन मेड। सो आजकल बहुत इजी हो गई है, इसको फिर आप मेंडले के साथ ज्वाइन कर सकते हो, फिर मतलब जो भी आप करना चाहते हो यू कैन डू इट ऑनलाइन, बट यू जस्ट नीड टू हैव द वर्किंग नॉलेज एंड एंथुसियाज्म टू वर्क इन दिस फील्ड, और पब्लिकेशन का आपका वो होना चाहिए। तो मैं अभी कुछ एंट्रीज करी थी, मैं आपको दिखाता हूँ अगर वो अभी मिल जाए, 10-12 एंट्रीज मैंने अभी करी थी बैठ के, मैं सोच रहा था कि ये भी आपको मैं करवा दूंगा, ऑल द डजंट कम अंडर द एरिया ऑफ फेक एंड प्रेडेटरी लोन जर्नल्स, बट दिस हाउ यू कैन इंक्रीज एंड गेन योर नॉलेज लाइक साइट दिस फॉर मी वेबसाइट। And then there is one more thing that you can check from the part of the journal Sherpa Romeo Access. Sherpa Romeo journals से भी आपको idea हो जाता है कि कौन सा journal का क्या level है और उनकी open access archiving policies क्या है। तो जितने भी open access journal बोलते हैं कि हम open access है हमारा ये है, तो उनकी policies यहाँ Sherpa Romeo में होनी चाहिए, और अगर उस journal का नाम यहाँ नहीं है तब भी वो doubtful हो जाता है, फिर ढूंढते हैं बिग डेटा एंड सोसाइटी को ढूंढने की कोशिश करते हैं। ये निकला है मैम, देखिए ये सब जगह मिलेगा, जो बड़ा जर्नल अच्छा जर्नल होगा ना सब जगह मिलेगा। ऐसे ही एक होता है क्लॉक्स आर्काइविंग क्या कहता है कि कल को इफ यू क्लोज अ जर्नल And the paper is lost from you, where will the researcher go? आपने पेपर पब्लिश किया, जर्नल बंद हो गया, फिर वो पब्लिशर, वो रिसर्चर कहाँ जाएगा? रिसर्चर के लिए आपको उसकी कहीं ना कहीं ऑनलाइन आर्काइविंग करवानी पड़ती है। अगर आर्काइविंग आप नहीं कराओगे तो आप वैसे ही डीलिस्ट हो जाओगे। दिस इज आर्काइविंग, DOAJ सारी चीजें मांगते हैं। इफ यू नीड अ DOAJ स्टैम्प यू नीड टू हैव दिस क्लॉक आर्काइविंग। ये रहा, इसमें सारी दुनिया के कॉन्टेंट्स पड़े हैं जिन जिन्होंने अपने आप को आर्काइव करा रखा है, राइट, ट्रिगर्ड कंटेंट, ज्वाइन क्लॉक्स, सारे अच्छे बड़े जर्नल आपको इनकी लिस्टिंग में भी मिल जाएंगे, राइट। और क्या आइडिया है आपके पास? तो ओपन एक्सेस पॉलिसी पे मैम जितनी डिस्कशन कर ले उतनी कम है, लेकिन बड़े जर्नल्स जो ओपन एक्सेस में है हमें सिर्फ उनको फॉलो करना है, नॉट एनी स्टैंड अलोन सिंगल जर्नल कि किसी एक ने शुरू कर लिया और उसको हमने मान लिया। तो मैं आपको एक और दिखाता हूँ, प्रेडेटरी के तो बहुत एग्जांपल्स हैं, कितने दिखाऊंगा, मेरे पास तो डायरी भरी पड़ी है। आप क्वेश्चंस बताओ, कुछ है तो इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस। या देयर इज वन मोर क्वेश्चन, देयर इज वन मोर क्वेश्चन एंड इट सेज व्हाट इफ अ जर्नल वाज नॉट प्रेडेटरी फ्यू मंथ्स अगो, आई पब्लिश्ड अ पेपर एंड नाउ इट इज प्रेडेटरी। हां, सो इट इज नाउ अप टू यू व्हाट यू डू। अब वो प्रेडेटरी हो गया तो इट्स नॉट योर प्रॉब्लम एंड नॉट योर रहेंगे, लेकिन इस तरह के जर्नल्स में साइटेशंस नहीं आती उस पेपर का आपको आगे कोई फायदा नहीं होगा, ये होता है नुकसान। So that's it. These are the questions. It's open house. If anybody else have any question, sir is here. Hello. Yes, ma'am. Sir, this is Priya here. I have one question regarding this topic. If we are framing a research paper and we have put a citation of those papers who already published in cloned research journals, so will it give adverse impact? Adverse impact definitely, क्योंकि वो cloned में publish हुए, लेकिन अगर paper definitely अच्छे हैं तभी आप उनको cite करना, if the papers are really good. ऑथेंटिसिटी ऑफ वन मोर जनरल, विल यू प्लीज डू इट फॉर मी?
ये लिखा हुआ, आप प्रिया बोल रही हैं? यस यस सर। प्रिया आपका जर्नल मैं चैट से निकाल कर अभी आपके सामने चेक कर रहा हूँ। जी जी, यू कैन कॉपी फ्रॉम देयर। यस यस, यही है ना वो जर्नल, इंटरनेशनल जर्नल ऑफ रिसर्च एंड एनालिटिकल रिव्यू। जी जी, आईजे आईजे आरआर। यस यस, ये मैम फेक है ये। देखो मैं आपको बताता हूँ कैसे आपने इसको पकड़ना है। okay. इसको पकड़ते हैं कैसे पकड़ना है मैं आपको वो भी बताता हूँ, जस्ट अ सेकंड। सबसे पहले तो इसने कहीं ना कहीं इम्पैक्ट फैक्टर दिया होगा, और देखिए आईएसएन की पिक्चर लगा दी है, राइट क्लिक करके पिक्चर कोई भी लगा सकता है, और यूजीसी आईएसएन अप्रूव मतलब क्या हुआ? ठीक है यूजीसी से अप्रूव है तो ठीक है, लेकिन अब इसमें जो चीजें हमें डाउटफुल करती हैं वो चीजें हम ढूंढेंगे, राइट तो सबसे पहले इश्यूज 3 हैं, थोड़ा सा ठीक लग रहा है, इश्यूज इसके थोड़े से कम हैं, और फिर रिसर्च एरिया देखिए एनीथिंग इंजीनियरिंग से लेके लॉ तक है, जनरल एक ही है, चलो ये भी मान जाते हैं। डीवाई भी चेक कर लेते हैं, डीवाई की फुल फॉर्म लिखी हुई है, वो थोड़ी हमें चाहिए, हमें पता क्या होती है, व्हाट इज डीवाई, ये इनसे पढ़ने थोड़ी आए हैं, राइट? तो इस तरह की चीजें आप जितना डीप करते रहोगे उतना आपको आइडिया होता रहेगा। हाँ वेबसाइट भी पुरानी हो सकती है क्योंकि इन्होंने लिखा 2014, तो वेबसाइट पुरानी हो सकती है, ये देखिए, तो अगर आप इसको वेबसाइट से चेक करने जाएंगे तो वहां आपको लगेगा कि वेबसाइट पुरानी है, तो वेबसाइट इसकी पुरानी होगी नो डाउट, लेकिन इम्पैक्ट फैक्टर चलो चेक कर लेते हैं कहां ले जा रहे हैं, इम्पैक्ट फैक्टर से भी हमें आइडिया हो जाएगा कहीं लेके नहीं जा रहा है। तो कुछ इस तरह की इनकी चीजें होती हैं जिससे हमें उन जर्नल के ऊपर चेकिंग रखनी पड़ती है, कहीं लेके नहीं गया इम्पैक्ट फैक्टर, ये लिंक चल ही नहीं रहा इनका, राइट? अब ये इंडेक्स कहाँ है, इन्होंने क्या बोला कहाँ इंडेक्स है, इन्होंने लिखा इंटरनेशनल पीयर रिव्यूड है, ओपन एक्सेस है, बस ठीक है, कहीं इंडेक्सिंग है ही नहीं, हमें इसकी जरूरत है ही नहीं। अगर ये आपको मेल भेज के कहते हैं पेपर पब्लिश करो, आप इनसे पूछो कि वेयर इज योर जर्नल इंडेक्स, फिर आप उसको चेक करते हैं, और यूजीसी अप्रूव्ड लिखा होगा, यूजीसी की जो पहली लिस्ट आई थी 2017 में तब 36,000 जनरल थे, उसमें अप्रूव हो गया होगा नो डाउट, उस वक्त होगा, लेकिन यूजीसी केयर लिस्ट में होने के चांसेस बहुत कम है क्योंकि एक तो इंटरनेशनल पहले लिखा हुआ है। अब इसको आप ऐसा करते हैं, प्रीडेटरी जो अपनी लिस्ट है ना journalist.com, predatoryjournalist.com पर चेक कर लेते हैं, अपने पास तो सोर्सेज ही बहुत है, ये खुल रहा है अभी, इस पे चेक कर लेते हैं, ये इम्पैक्ट फैक्टर्स हैं, ये जर्नल्स हैं, इंटरनेशनल जर्नल ऑफ रिसर्च एंड एनालिटिकल रिव्यूज, और फिर देखते हैं वो वेबसाइट लेके भी कहाँ जाती है हमें, इंटरनेशनल जर्नल ऑफ रिसर्च की बहुत मेहनत कर रहे हैं लोग इसको रोकने के लिए, और हमें भी उनका साथ देना है, इंटरनेशनल जर्नल ऑफ रिसर्च एंड एनालिटिकल रिव्यू, एंड एनालिटिकल रिव्यू, हाँ तो शायद नहीं है, ए इन रिसर्च इन एंड, कहीं ना कहीं ये ऊपर नीचे होके मिल सकता है, राइट? और मीन वाइल अगर हम इसकी वेबसाइट से इसके ऊपर करते रहे, अब ये कह रहा है यहाँ पर हम जाएंगे, अगर वहां नहीं मिला हमें तो हमारे बहुत तरीके हैं, यूजीसी अप्रूवल दिल्ली ने, यूजीसी अप्रूवल पे क्या आता है ये देखिए, 14 जून तक था ये यूजीसी अप्रूव नंबर टिल 14 जून 2019 बिफोर यूजीसी केयर लिस्ट, ठीक है ना, अब 2014 तक ही था, 19 तक, सॉरी 14 जून 2019 तक था, केयर लिस्ट पर नहीं था ये, और केयर लिस्ट को भी पढ़ने के लिए उसके आप देखिए केयर लिस्ट 18 में आ गई थी ये, लोग आपको मैं पब्लिक नोटिस दिखाता हूँ, ये देखिए ये उनकी वेबसाइट पे ही पड़ा है, 2018 से आ चुकी है, लेकिन लोग उसको ये देखिए पब्लिक नोटिस पढ़ा,
14 नवंबर 2018 को आ गया, राइट। और अगर आपको मुझे वैसे कॉन्टेक्ट करना है, वेरी एक्टिव ऑन लिंक्डइन ऑल्सो, आप लिंक्डइन पे भी जा सकते हैं। और आई विल जस्ट शो यू द वेबसाइट ऑफ माई सेंटर जो हमने अभी शुरू किया है। इसमें भी हम ये ऑलमोस्ट सारा दिन यही काम करते रहते हैं, फेक न्यूज एंड अदर थिंग्स एंड ऑन द फील्ड ऑफ जर्नल ऑल्सो। तो ये भी है, तो कई तरह के तरीके हैं जिसमें आप सर्च कर सकते हो। तो ये अगर वहां नहीं मिला आपको प्रेडेटरी जर्नल्स वाली लिस्ट में, तो हमने वैसे इसको थोड़ा सा रिसर्च करके ढूंढ लिया कि ये जर्नल ठीक नहीं है पब्लिश करने के। रश्मि मैम, थैंक यू सर, थैंक यू सर, थैंक यू सर।